हेलो दोस्तों, वेलकम टू राजू किंग गंगासागर। आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा, अगर आप सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का एक यूज़र है और अपना एंड्रॉयड स्मार्टफोन में मीडिया साउंड बिल्कुल वर्क नहीं करता है, यानी आपको कोई भी ऑडियो वीडियो जब भी अपना मोबाइल में प्ले होता है उसके बाद भी फुल साउंड देने का बाद भी आपका मीडिया साउंड बिल्कुल काम नहीं करता, यानी आपको कुछ भी सुनाई नहीं देता है। तो दोस्तों, किस तरीके से इस प्रॉब्लम को आपको फिक्स करना है उसी के बारे में आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से अंत तक स्टेप बाय स्टेप फुल्ली वॉच करना, जिसके जरिए से आप घर बैठे अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल में मीडिया साउंड वर्क ना करने का प्रॉब्लम को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में जो भी स्टेप आपको दिखाऊंगा वन बाय वन, हर एक स्टेप को बिना स्किप किए हुए आपको फॉलो करना चाहिए। उसके बाद जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स को आपको मैंने लाइव दिखाऊंगा, उसी के अंदर अगर कोई भी टिप्स एंड ट्रिक्स आपका काम का आ जाए तो उसी के अंदर कोई भी टिप्स को आप फॉलो करके अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का मीडिया साउंड ना वर्क करने का प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हो, यानी सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अपना भाई का भी नाम जान लीजिए। मैं हूँ राजू किंग और आप देख रहे हैं हमारे इंटरेस्टिंग चैनल राजू किंग गंगासागर। चैनल पर नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल कंटेंट मिलता रहता है। दोस्तों, कभी कभार अपना घर का कोई भी मेंबर जाने अनजाने में कुछ ना कुछ सेटिंग्स को छेड़छाड़ करने का कारण कभी कभार मीडिया साउंड वर्क नहीं करता है। उसके साथ साथ कभी कभार स्मार्टफोन का स्पीकर पानी या ज़्यादा हीट पाने का कारण कभी कभार स्मार्टफोन का स्पीकर नष्ट हो जाता है। उसके लिए कभी कभार मीडिया साउंड बिल्कुल सुनाई नहीं देता है। तो दोस्तों, कई सारे वजह है स्पीकर का साउंड ना पाने का। अगर दोस्तों अपना मोबाइल का कुछ डिफ़ॉल्ट सेटिंग गड़बड़ होने का कारण अपना मोबाइल में मीडिया साउंड सुनाई नहीं देता, तो आपको सबसे पहले अपना मोबाइल का सेटिंग ऑप्शन को ओपन करना पड़ेगा। इसलिए मोबाइल को मैंने अपने स्क्रॉल डाउन करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारा हाथ में सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल है और राइट टॉप कॉर्नर पे जो सेटिंग का ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो दोस्तों, मैंने क्लिक कर चुका हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आता है, तो आपको नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा। नीचे स्क्रॉल करने से आपको एक्सेसिबिलिटी का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों, आप देख सकते हो ये जो एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन है इसके अंदर आपको टैप करना पड़ेगा। टैप करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आता है और इसी के अंदर आपको हेयरिंग एनहांसमेंट का एक ऑप्शन मिलता है। इसके अंदर जो भी हेयरिंग साउंड है वो म्यूट या जनरल मोड में है। तो दोस्तों, इसके ऊपर आपको टैप करना पड़ेगा। हेयरिंग एनहांसमेंट का ऊपर टैप करते हैं। टैप करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आता है। यहाँ पे आपको म्यूट ऑल साउंड का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों, आप देख सकते हो ये जो म्यूट ऑल साउंड का ऑप्शन है और इसका राइट साइड में ये जो ऑन एंड ऑफ का बटन है, अगर गलती से ये ऑन हो जाता है तो आपका मीडिया साउंड सुनाई नहीं देगा। तो दोस्तों, अगर गलती से या बच्चों के हाथ पड़ने का कारण अपना स्मार्टफोन का इस ऑप्शन ऑन हो जाता है तो सबसे पहले आपको इसे ऑफ करना चाहिए। तो दोस्तों, मैंने वन क्लिक पे ऑफ कर दिया। तो दोस्तों, आप पहले चेक कर लीजिए आपका मोबाइल का अंदर म्यूट ऑल साउंड ऑन या ऑफ है। तो दोस्तों, अगर गलती से ऑन हो जाता है इसे सबसे पहले आपको ऑफ करना पड़ेगा। तो दोस्तों, इसे हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद अगर अपना मोबाइल का साउंड प्ले नहीं होता है यानी सुनाई नहीं देता है, तो आपको सबसे ऊपर ये जो सर्च का आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर आपको टैप करना पड़ेगा। टैप करने के बाद सर्च राडार में आपको सर्च करना पड़ेगा डू नॉट डिस्टर्ब। कभी कभार दोस्तों डू नॉट डिस्टर्ब ओपन होने का कारण अपना मोबाइल का मीडिया साउंड काम नहीं करता है। तो दोस्तों, इसीलिए आपको एक बार डू नॉट डिस्टर्ब का ये जो मूड है ऑन या ऑफ है इसे चेक करना चाहिए। तो दोस्तों, आप नीचे देख सकते हो डू नॉट डिस्टर्ब का ये जो ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा सर्च करने के बाद। उसके बाद आप देख सकते हो सबसे ऊपर डू नॉट डिस्टर्ब और उसका राइट साइड में आपको ऑन एंड ऑफ का बटन मिलता है। अगर गलती से इस ऑप्शन ऑन हो चुका है तो दोस्तों आपका मीडिया साउंड सुनाई नहीं देगा, इसीलिए आपको इसे ऑफ करना चाहिए। तो दोस्तों, आप दूसरा स्टेप में इस ऑप्शन को चेक करके अगर ऑन है तो ऑफ कर दीजिए। तो दोस्तों, ये दूसरा स्टेप मैंने आपको दिखाया। अगर इसी के अंदर कोई भी एक स्टेप में आपका मोबाइल फंसता है तो आपका मीडिया साउंड काम नहीं करेगा, यानी आपका स्पीकर का साउंड सुनाई नहीं देगा। तो दोस्तों, आप ये दोनों टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करके ऑफ कर दीजिए।
अगर दोस्तों इसके बाद भी अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल में मीडिया साउंड नहीं काम करता है तो आपको इसे मिनिमाइज करना पड़ेगा। मिनिमाइज करने के बाद अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का डायलर पैड को ओपन करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो नीचे लेफ्ट कॉर्नर पे ये जो डायलर बटन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आपको एक सीक्रेट कोड इस्तेमाल करके अपना स्पीकर क्वालिटी ठीक ठाक है या नहीं वो चेक करना पड़ेगा। तो दोस्तों चलिए *#0*#। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे स्पीकर को चेक करने के लिए एक ऑप्शन आ चुका है। ये जो स्पीकर का ऑप्शन है इस स्पीकर का ऑप्शन पर आपको चेक करना पड़ेगा। तो दोस्तों फिलहाल इस सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का स्पीकर ठीक ठाक है। तो दोस्तों मैंने डबल क्लिक करके बैक कर लिया क्योंकि स्पीकर पर क्लिक करने से आवाज़ सुनाई दे रहा है, यानी हमारा सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का स्पीकर बिल्कुल क्लियर है यानी ठीक ठाक है। तो दोस्तों अगर इसके बाद भी अपना मोबाइल का मीडिया साउंड काम नहीं करता है तो आपको समझना पड़ेगा आपका सैमसंग गैलेक्सी M32 5G स्मार्टफोन का स्पीकर नष्ट हो चुका है। किसी भी कारण पानी या ज़्यादा हीट पाने का कारण स्पीकर कभी कभार नष्ट होता है, जिसके लिए आपका मीडिया साउंड बिल्कुल काम नहीं करता है। उसके लिए अगर आपका सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का वारंटी डेट अभी तक मौजूद है तो आप जिस मोबाइल से अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल को खरीदे थे उस मोबाइल के रिटेलर से तुरंत संपर्क करके वारंटी का माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट आप अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का स्पीकर को चेंज करके ठीक ठाक कर सकते हो। अगर दोस्तों अपना मोबाइल वारंटी डेट से बाहर आ चुका है तो आपको किसी भी जान पहचान वाला मोबाइल रिपेयरिंग सेंटर से संपर्क करके अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल का स्पीकर को चेंज करके आप आसानी से अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल में मीडिया साउंड प्रॉब्लम को आप आसानी से ठीक कर सकते हो। अगर आपका सैमसंग मोबाइल का वारंटी डेट अभी तक बचा है तो ज़्यादा जल्दबाजी ना करके जिस मोबाइल दुकान से आपने मोबाइल को ख़रीदा था उसी रिटेलर से आप संपर्क करके अपना मोबाइल स्पीकर को चेंज कर सकते हो। अगर दोस्तों अपना मोबाइल का स्पीकर बिल्कुल ठीक ठाक है तो आपको जो भी सेटिंग्स मैंने आपको लाइव दिखाया हूँ उसी सेटिंग्स को फॉलो करने का बाद अपना मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना। तो दोस्तों अगर अपना मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेते हो तो अपना सैमसंग गैलेक्सी M32 5G मोबाइल के अंदर कोई भी सेटिंग्स छेड़छाड़ होने के कारण अपना मीडिया साउंड डिफ़ॉल्ट सिस्टम से बाहर आता है तो एक बार रीस्टार्ट करने से अपना मोबाइल फिर से दोबारा डिफ़ॉल्ट सिस्टम में आ जाएगा और अपना मीडिया साउंड सुनाई देगा। तो दोस्तों इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिला, थोड़ी सी भी मदद मिला तो वीडियो का लाइक बटन पर हिट करिए और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर जाकर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल कंटेंट बनाता रहता हूँ। दोस्तों फिर मिलेंगे नया कोई वीडियो में नया कंटेंट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।